देश के करोड़ों किसानों की ओर से कांग्रेस पार्टी के अध्यक्ष श्रीमती सोनिया गांधी, उपाध्यक्ष श्री राहुल गांधी, कांग्रेस के लाखों कार्यकर्ताओं, सहयोगी राजनीतिक दलों, किसानों के संगठनों, सामाजिक संगठनों सबने मिलकर 2013 के उचित मुआवजा कानून को खत्म करने के मोदी सरकार के षड्यंत्र के खिलाफ कई महीने से गांव खेत खलिहान से लेकर दिल्ली के रामलीला ग्राउंड तक और संसद तक निर्णायक लड़ाई लड़ी। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी की व्यक्तिगत अर्थधर्मिता के चलते चंद सिक्कों की खनक में चुंधियाई हुई मोदी सरकार की चुनिंदा उद्योगपतियों की मदद की मंशा के चलते उचित मुआवजा कानून 2013 में जो संशोधन किए गए उस लड़ाई को निर्णायक दौर पर और निर्णायक कड़ी पर वो आकर एक सुखद समापन हुआ, जब मोदी सरकार को देश के मजदूर और किसान की जोड़ी पर घुटने टेकने पड़े और 2013 के उचित मुआवजा कानून में संशोधन को वापस लेना पड़ा। देश के उसी करोड़ों किसानों और मजदूरों के सम्मान के लिए और पूरे देश में गरीब पेट और पीठ एक करके देश के लिए रोटी कमाने वाले किसान और मजदूर के सम्मान हेतु भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने निर्णय किया है कि इस 20 सितंबर को एक किसान मजदूर सम्मान रैली दिल्ली के रामलीला ग्राउंड में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस उसका आयोजन करेगी। उसमें मुख्यतः श्रीमती सोनिया गांधी जी, श्री राहुल गांधी जी उस रैली का नेतृत्व और अगवानी तो करेंगे ही, पूरे देश के लाखों किसान हर प्रांत से किसान और मजदूर आकर एक बार फिर अपनी हुंकार दिल्ली के रामलीला ग्राउंड में बुलंद करें। टू पुट इट वेरी ब्रीफली, द ड्रैकोनियन डिसीजन ऑफ प्राइम मिनिस्टर श्री नरेंद्र मोदी एंड हिज गवर्नमेंट टू विटल डाउन द राइट टू फेयर कॉम्पनसेशन एक्ट 2013, द मोस्ट इंपॉर्टेंट piece of farmer welfare legislation enacted by Congress-led UPA has come to a not finally. This has happened on account of a committed and sustained struggle of lakhs and lakhs of farmers in every nook and corner of India, from Parliament to Ramlila ground, from state capitals to small villages. Indian National Congress and its crores of its workers, social and farmers organizations, like-minded political parties, they all protested vociferously but decisively the attempts to kill the soul and spirit of the 2013 Act. Despite Prime Minister Shri Narendra Modi ji's obduracy to successively push through ordinance to undermine the 2013 Act, the sinister conspiracy failed and the government had to bend at the doorsteps of India's farmers. To not only celebrate the success of India's farmers and farm laborers, but to tell Modi government that they cannot replace their dictatorial will for the hard work of the farmer who is the Annadata of the country, Indian National Congress has decided to organize a Kisan Mazdoor Samman rally on 20th September in Ramlila ground at Delhi. Not only will Srimati Sonia Gandhi and Shri Rahul Gandhi, who have been in the forefront of this struggle for farmers and farm laborers' rights,
be the prominent chief guest and speakers, lakhs of farmers from across the country will participate in the rally. And may I now request senior leader of the party, Shri Kapil Sibal, to make a slow motion statement. The elections in Bihar are around the corner. And the Congress Party is raising a very fundamental issue today relating to scheduled castes and scheduled tribes. Because I remember before this government got elected and Modiji was giving his speeches as usual to garner votes, he very fondly remembered Ambedkar ji. He made public statements that the next decade is a decade for Dalits, for scheduled castes and scheduled tribes and the backward communities. And that he belonged to the backward community because he realized that a lot of political mileage was to be attained through these public announcements. आपको याद होगा कि 1992 में इंदिरा गांधी इंदिरा सरणी की जजमेंट आई सुप्रीम कोर्ट में और उस जजमेंट के अंतर्गत ये कहा गया कि शेड्यूल कास्ट एंड शेड्यूल ट्राइब्स आर नॉट एंटाइटल्ड टू रिजर्वेशंस इन प्रमोशंस. ये फैसला सुप्रीम कोर्ट का आया लेकिन उन्होंने ये भी कहा कि जो प्रमोशंस अब तक चल रहे हैं वो अगले 5 साल तक लागू रहेंगे. इसके बाद यू विल रिमेंबर इन 1995 द कॉन्स्टिट्यूशन वाज अमेंडेड एंड वी इंसर्टेड आर्टिकल 16(4)(a) एज अ न्यू आर्टिकल इन द कॉन्स्टिट्यूशन व्हिच रिजर्व्ड पोस्ट्स इन प्रमोशनल एवेन्यूज फॉर शेड्यूल कास्ट एंड शेड्यूल ट्राइब. और इसमें भाजपा ने भी हमारा साथ उस समय जब ये संशोधन हुआ संविधान. उसके बाद 13 अगस्त 1997 में सरकार ने एक नोटिफिकेशन निकाली इसके अंतर्गत कहा कि प्रमोशनल पोस्ट में भी रिजर्वेशन होगी एससी एसटी. वो नोटिफिकेशन मद्रास हाईकोर्ट को लागू करने के लिए याचिका डाली गई. मद्रास हाईकोर्ट में फैसला सुनाया कि इन स्केल 1 to scale 7 in government jobs as well as in banks there will be reservation for scheduled castes and scheduled tribes. ये मद्रास हाईकोर्ट का फैसला था. बैंक्स ने सेंट्रल बैंक्स ने तब इसके खिलाफ अपील की और जब अपील की तो सुप्रीम कोर्ट ने फैसला सुनाया जस्टिस चर्मेश्वर presiding justice, he upheld the circular of 13th August 1997 and said that in central banks, for those who get a salary of just 20,000 rupees, just over 20,000 rupees, there shall be reservation for scheduled castes and scheduled tribes for scale 1 to scale 6
डेप्टी जनरल मैनेजर्स के, एंड देयरफॉर डिसमिस द अपील ऑफ द बैंक्स। फिर मोदी सरकार आ गई, अब सेंट्रल बैंक्स ने उसमें रिव्यू पिटिशन डाल दी। ये जो बैंक्स हैं जो हार चुके थे उन्होंने रिव्यू पिटिशन डाल दी। लेकिन ताज्जुब की बात यह है कि यूनियन ऑफ इंडिया ने भी रिव्यू डाल दिया और अटॉर्नी जनरल ये कहने जा रहे हैं कि ये रिजर्वेशन नहीं होनी चाहिए। ये बड़े ताज्जुब की बात है। वैसे तो ताज्जुब की बात नहीं भी है क्योंकि जो लोग मनुस्मृति को मानते हैं और दोगुनी राजनीति करते हैं और भाषण देने में माहिर, वोट बटोरने में माहिर, जो वाकई में हवाबाज कहते हैं कि हम अगली डेकेड शेड्यूल्ड कास्ट और शेड्यूल्ड ट्राइब की होगी लेकिन सुप्रीम कोर्ट में प्रमोशन के खिलाफ रिव्यू करना, तो हम पूछना चाहते हैं मोदी जी कि आप अब बैकवर्ड नहीं रहे, आपको शेड्यूल्ड कास्ट और शेड्यूल्ड ट्राइब के प्रति कोई हमदर्दी नहीं है, आप ही ने पार्लियामेंट में हमारा साथ दिया था for amendment of the constitution and for incorporating 16(4)A, तो आज आप क्यों आपने यू टर्न लिया है? और ये आपको भारी पड़ेगा क्योंकि ये मैसेज बिहार में चले जाए, इस प्रेस कॉन्फ्रेंस द्वारा चले जाए कि आपकी असलियत क्या है, आपकी सरकार की असलियत क्या है और आपके मंत्रियों की असलियत क्या है। मुझे याद है मोदी जी ने यह कहा था और फरवरी 10, 2014 में हाई कोर्ट, दिस इज माय फैमिली, आई वाज बोर्न एंड ब्रॉट अप हियर, जस्टिस इज आवर राइट एंड वी आर अंबेडकर्स कमांडमेंट्स ऑफ एजुकेशन ऑर्गेनाइज एंड एजुकेट आर स्टिल रेलेवेंट। फिर मुजफ्फरपुर में उन्होंने मार्च 4, 2014 में कहा, आई एम कॉन्फिडेंट दैट द कमिंग डेकेड इज ऑफ दलित, बैकवर्ड क्लासेस, शेड्यूल्ड कास्ट, शेड्यूल्ड ट्राइब्स एंड अदर वीकर सेक्शंस ऑफ सोसाइटी, क्योंकि इलेक्शन आने वाला था, वोटिंग होनी थी, वोट बटोरने थे, तो हमदर्दी दिखानी पड़ी। और असली चेहरा मोदी जी का आज जैसे बाकी चीजों में आपको सामने दिखाई दे रहा है। गडकरी साहब ने भी ऐसा ही कहा था, द पॉइजन स्प्रेड अगेंस्ट अस दैट वी आर एंटी दलित, एंटी माइनॉरिटी और एंटी बैकवर्ड, दिस इज कंप्लीटली रॉन्ग, वी मस्ट बी जज्ड बाय आवर पॉलिसीज एंड आवर वर्क एंड वी आर जजिंग दिस गवर्नमेंट बाय इट्स पॉलिसी व्हिच इज एंटी रिजर्वेशन एंड एंटी एससी एंड एसटी। और ये दुर्भाग्य की बात है कि सरकार ने ऐसा निर्णय लिया है। मैं चाहूंगा कि आज भी वक्त इनको निर्णय लेना चाहिए कि ये रिव्यू पिटिशन विड्रॉ करेंगे और इस पे जो सुप्रीम कोर्ट ने फैसला किया है उसको मानेंगे। अगर नहीं करते तो साफ जाहिर है कि दिस पार्टी विच बिलीव्स इन मनुस्मृति, विच बिलीव्स इन द कास्ट सिस्टम, विच गोज ऑन द फुटस्टेप्स ऑफ गोलवालकर एंड द थॉट्स ऑफ गोलवालकर, इज अ पार्टी विच हैज नो सिंपथी for the scheduled cast and scheduled time. Thank you very much.